देखिए मेरी माताजी जाने के लिए तैयार हो चुकी है। कितनी खुश है भाई जाने के लिए, सच बता रही हूँ। मम्मी आ गए मथुरा जंक्शन पर मम्मी को छोड़ने के लिए, क्योंकि आज रक्षाबंधन है। मम्मी अपने मतलब गांव जाके मानेंगी, अपने भाई के राखी बांध के मानेंगी कि ये त्योहार बिना भाई के बन नहीं सकता। तो मम्मी तो चलिए अपना सामान पैक करके ग्वालियर बोल रहे हैं कि मम्मी मत जाओ, क्योंकि मम्मी के बिना हम लोगों का घर पे मन नहीं लगता। एक अब नहीं कह सकते ना कुछ भी, क्योंकि जाने के टाइम पे कभी भी किसी को टोकते नहीं है। अपना सारा सामान पैक करके ले जा रही है कि मेरे भैया ये खाते हैं, मेरे भैया ये खाते हैं, तो सब कुछ पैक। मेरे भतीजे के लिए कपड़े, उसके लिए मेरी भाभी के लिए ये, उसके लिए ये। भाई बहुत सारे बैग है, दीदी को भी पकड़ के ले जाने पड़ रहे हैं। ये देखो हम लोग आ गए हैं मथुरा जंक्शन पर मम्मी को छोड़ने के लिए। मैं मम्मी के लिए टिकट ले आती हूँ। चलो भाई, हम लोग घर से सुबह के 6 बजे के निकले हुए हैं। अभी फिलहाल बज रहे 7:30 और ये मैंने ली मम्मी की टिकट मथुरा टू ग्वालियर। ये लो टिकट। स्टेशन पर बहुत भीड़ हो रखी है, क्योंकि आज सब लोग अपने मतलब अपने घर जा रहे हैं रक्षाबंधन पर राखी बांधने के लिए। हमारी तो ये समझ नहीं आ रहा मम्मी ट्रेन में ऊपर चढ़ेंगी कैसे, क्योंकि बहुत भीड़ हो रखी है आज के दिन। देख ही सकते हो पूरा प्लेटफॉर्म भरा हुआ है। तो ट्रेन के आने में अभी 9 मिनट है, बहुत ज़्यादा रश है, इस वजह से हम माता जी को छोड़ के तभी जाएंगे। अब तो खुश हो रही हो जाने के लिए। मम्मी भाई फाइनली मम्मी बैठ चुकी है ट्रेन में। तो अब हम लोग चलते हैं अपने घर के लिए। मम्मी को छोड़ने के बाद हम लोगों की थोड़ी थोड़ी आंखें भर आई, क्योंकि हम लोगों का मन नहीं लगता मम्मी के बिना घर पे। मम्मी के बिना घर जो हमारा सुना सुना लगता है। एक मम्मी है जो घर को मतलब हलचल बनी रहती है ना फेस्टिवल पे, अब वो घर पे नहीं रहेगी। फेस्टिवल तो बनेगा पर जो मम्मी के रहते हुए खुशी होती है ना, वो नहीं होगी इतनी।